हेलो माय डियर स्टूडेंट, दिस इज सोनिया कौशिक एंड वी आर डूइंग अवर चैप्टर प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन दैट इज आल्सो कॉल्ड जेनेटिक्स एंड टुडे इज लेक्चर नंबर 11 एंड वी आर टॉकिंग अबाउट म्यूटेशन. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. सो कमिंग टू द पॉइंट, व्हाट इज म्यूटेशन स्टूडेंट्स? म्यूटेशन टर्म इज गिवन बाय द साइंटिस्ट Hugo de Vries, and he take the term from a Greek word that is mutare, and that means to change. All right. So mutation are, what are mutation students? In our DNA, in our gene, there are some sudden mutations. Then sudden changes in our genes is called mutation. All right. And these mutation, if they occur in somatic cell, they may not be inheritable, they may not transfer to next generation. But if these changes occurs in germinal cells, then the mutation will be inheritable and the change will transfer to next generation. So what is mutation? It is sudden change in DNA, या हम कहें genes, sudden change in DNA या फिर genes. All right. And if it occurs in germinal cells, so it may be inheritable. All right. So the scientist Hugo de Vries, he also give a theory that is known as mutation theory of evolution. Mutation theory of evolution. Students, what is evolution? Evolution means formation of new species with the passage of time. But some scientists like Darwin, they believe that this evolution, जो ये evolution हुआ नई नई species हमारी अर्थ पे हैं, this is a slow and gradual process. But Hugo de Vries believe that it results due to sudden changes in the genome of the organism, in the DNA of the organism. That's why he give the mutation theory of evolution, that gives that there is a, you can say, single step large changes, you can say there is no gradual change in evolution. So according to Hugo de Vries, he also gave mutation theory on the basis of the changes that occur in genome, that is called mutation. He studied mutation in a plant, Ornithera Lamarckina, and he also gives certain reasons that how the mutation occur. There is many agents that causes mutation are called mutagens. The agents that causes mutations. All right, that causes mutation. These are called mutagen. And what is mutant? Mutant the organism या फिर genome of organism that undergoes mutation. That is called mutant. And what is muton? It is the unit of mutation. Means the DNA or the region that is undergoing change, that is undergoing mutation, that is called mutation. All right. So the keywords for mutation are, these are sudden changes. All right. If they may be permanent and they may be, you can change to inheritable, maybe
inheritable or not. So if they are inheritable, अगर वो inheritable होंगे, it will help in formation of new species and results in evolution. That he proved by his theory, that is called mutation theory of evolution. Although it is not you can say applied on all concepts, like in the case of you can say giraffe neck. आपने अगर giraffe की neck देखी, the long neck of giraffe is due to a slow and consistent of efforts that he done along the generations. And that theory is given by Lamarck, that is use and disuse of organs, and that is also called theory of acquired characters. So somehow this theory may be applied on some cases, and in some cases the ideas may varies for evolution. All right. So now coming to the causes that causes mutation, that is the chemical agents that may be, these mutagens that causes. That causes mutation, that may be physical agents, and that may be chemical agents. ठीक है, so let's discuss what are physical and chemical agents that causes mutation. So students, if we talk about some rays like UV rays, like X rays that can penetrate the body, that may be a cause of mutation, that is called you can say physical agents. All right. So if we talk about mutagens, so physical agents involves X rays, UV rays, etc. and gamma rays, etc. If we talk about chemical agents, that may be different example like ETBR, that is used to stain DNA, ethidium bromide, that may be nitrogen mustard gas, that may be 5-bromouracil, that may be acridine dyes, that may be 5-chlorouracil, all right, that may be MMS, methyl, methane, sulfonate, all right, that may be different acridine dyes, that may be proflavin, that may be acridine orange. So different dyes are there that may cause these mutations. All right, so after doing the concept of mutagens, now coming to the you can say what type of mutations are there. If they occur in genes, that called gene mutation, and what are the reasons behind that. If they occur in chromosome, they are called chromosomal mutation. So let's discuss what are the reason behind this mutation. All right, so this mutation that may be gene mutation, that may be chromosomal mutation. All right, we all know that genes are present on chromosomes. This is a chromosome structure, and genes are present on specific loci. This is gene loci. So in this concept, we will study about gene mutation and chromosomal mutation. So if we talk about gene mutation, that may be due to insertion, that may be due to deletion, all right, that may be due to
transition that may be due to transversion, etc. And if they undergo insertion or deletion of new bases, so it may cause a frame shift mutation. And if they causes mutation by transition or insertion, that may results in point mutation. Point mutation sometime. Alright. And sometime it is not recognizable. In that cases, it's called silent mutation. ठीक है, साइलेंट म्यूटेशन. जब म्यूटेशन का कोई एक्सप्रेशन एज सच नज़र नहीं आ रहा, फिनोटिपिक एक्सप्रेशन, देन फिनोटिपिक एक्सप्रेशन किसी ऑर्गेनिज्म में, देन इट इज़ कॉल्ड साइलेंट म्यूटेशन. अब हम बात करते हैं स्टूडेंट्स आफ्टर जीन म्यूटेशन की, अभी हम इसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं, देन हम क्रोमोसोमल म्यूटेशन की बात करें. चलिए पहले इसी को डिस्कस कर लेते हैं. ट्रांजिशन क्या है? सो स्टूडेंट्स, इन डीएनए के अंदर या तो हमारे पास प्यूरिन्स हैं या फिर pyrimidines है. If we talk about purines, तो they are adenine, guanine. All right. If we talk about pyrimidines, so that is thymine, cytosine, and uracil in case of RNA. So these are basic nitrogenous bases. All right. So transition is, देखिए students, in DNA, if we talk about DNA, this is double helical DNA, suppose human DNA, A having double bond with T, G have triple bond with C. This is hydrogen bond. All right. So likewise, this base stacking is present in the DNA strands. So students, अब देखिए, यानी कि this adenine is purine and this is pyrimidine. This is purine, this is pyrimidine. So purine have always bond with pyrimidine. Alright, that may be double bond, that may be double bond, that may be triple bond. Purines always have complementary bonding with pyrimidine. So what happens if this pyrimidine is interchanged by pyrimidine, another pyrimidine? So if pyrimidine is exchanged by another pyrimidine, so this is called transition. इसको क्या कहेंगे students? Transition कहेंगे. Transversion क्या है? अगर pyrimidine की जगह क्या आ गया? Purine आ गया, या purine की जगह pyrimidine आ गया. So transition is, अगर एक प्यूरिन को दूसरा प्यूरिन एक्सचेंज करता है या पिरामिडिन को दूसरा पिरामिडिन एक्सचेंज करता है नाइट्रोजिनस बेस, तो उसको हम कहेंगे ट्रांजिशन. लेकिन अगर प्यूरिन की जगह पिरामिडिन आ जाए या पिरामिडिन की जगह प्यूरिन आ जाए, उस तरह के चेंज को हम क्या कहेंगे स्टूडेंट्स? दैट टाइप ऑफ चेंज इज कॉल्ड ट्रांसवर्जन. ऑल राइट, नाउ कमिंग टू इंसर्शन एंड डिलीशन. सो हम सभी को पता है माई डियर स्टूडेंट्स कि अगर हम डीएनए या एमआरएनए की बात करें दैट हैव नाइट्रोजिनस बेसिस, और उनको हम कोडोन्स की तरह अगर स्टडी करें, देखिए A U G G U G U G, ठीक है, U. मान लीजिए ये हमारे पास कोडोन है, तो 3-3 लेटर्स में कोडोन्स जो हैं होते हैं. तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर यहाँ से ये क्या हो गया, डिलीट हो गया, तो 3 लेटर कोडोन अब क्या होगा हमारे पास? देखिए यहाँ पे 3 लेटर कोडोन क्या क्या होगा नेक्स्ट, देखिए क्या बन जाएगा, UGG, देन U, ठीक है ना. तो इस तरीके से पूरा फ्रेम ही चेंज होएगा. दिस टाइप ऑफ म्यूटेशन इज कॉल्ड फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन. सो स्टूडेंट्स, दिस फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन इन विच द होल फ्रेम ऑफ डीएनए चेंज, दिस मे अंडरगो ड्यू टू इंसर्शन और डिलीशन. अभी हमने डिलीशन किया, अब देखिए इंसर्शन का केस करते हैं माई डियर स्टूडेंट्स. अगर यहाँ पर इंसर्ट हो गया बीच में, मान लीजिए ए इंसर्ट हो गया, सो अब देखिए, अभी हम यहाँ से देखते हैं, यहाँ से तो अगला अभी ये क्या बनेगा, यू ए यू, 3 लेटर कोडोन, देन आगे जो भी होगा. सो इधर भी फ्रेम चेंज हो गया. सो इंसर्शन एंड डिलीशन इन द कोडोन्स मे कॉजेज दिस फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, एंड अदरवाइज द म्यूटेशन इन जीन्स मे बी ड्यू टू ट्रांजिशन एंड ट्रांसवर्जन. सो दीज टाइप ऑफ म्यूटेशंस दैट चेंजेस एट that are not frame shift, that changes at one position only due to transition or transversion, that may called point mutation, and this also leads to some disease like sickle cell anemia.
सिकल सेल एनीमिया, लाइक वी हैव डन सिकल सेल एनीमिया इन डिटेल इन वन ऑफ आवर वीडियो लेक्चर. एंड सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है स्टूडेंट्स, बीटा ग्लोबिन चेन में, हीमोग्लोबिन में, बीटा ग्लोबिन चेन में एट द सिक्स पोजिशन ग्लूटामिक एसिड इज यू कैन से चेंज विद या एक्सचेंज विद वैलिन. वहाँ पे ग्लूटामिक एसिड की जगह सिक्स पोजिशन पे बीटा ग्लोबिन चेन में क्या आ जाता है, ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन. एंड दैट सिंगल पॉइंट म्यूटेशन रिजल्ट्स इन द शेप ऑफ आरबीसी इनटू क्रिसेंट मून शेप. ठीक है, क्रिसेंट शेप या सिकल शेप वहाँ पे आरबीसी शेप हो जाता है, दैट इज नॉर्मली सर्कुलर इन शेप. ऑलराइट, सो दैट मे बी कॉज ड्यू टू दैट पॉइंट म्यूटेशन. सो दिस इज ऑल अबाउट जीन म्यूटेशन दैट मे कॉज यू कैन से वेरियस डिजीज इन ह्यूमन बींग्स. ऑलराइट, सो दिस कैन बी ट्रीटेड इन एम्ब्रियोनिक स्टेज विद द हेल्प ऑफ यू कैन से द कंसेप्ट दैट इज कॉल्ड the concept that we will do in molecular biology, and that is in which the defected gene we can change, that is gene therapy, in which the defected gene is exchanged with the functional gene. Gene therapy से हम उसको permanently cure कर सकते हैं, लेकिन embryonic stage में completely cure कर सकते हैं. Alright, so next chapter में gene therapy को भी हम detail में करेंगे. Next coming to chromosomal mutation, students, chromosomal mutation की बात करते हैं. क्रोमोसोमल म्यूटेशन को क्रोमोसोमल एब्रेशन भी बोल सकते हैं. ठीक है, जिसमें मतलब क्रोमोसोम्स दैट मे बी चेंज इन स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम, दैट मे बी चेंज इन नंबर ऑफ क्रोमोसोम. ऑलराइट स्टूडेंट्स, वी ऑल नो हाउ मेनी क्रोमोसोम्स आर देयर इन ईच सेल इन ह्यूमन, दैट इज 46, या हम उसको कहें 23 पेयर. तो अगर 46 से कम क्रोमोसोम है, 45 है, दैट ऑल्सो इट लीड्स टू डिजीज कंडीशन. और अगर क्रोमोसोम एक्स्ट्रा है, 47 है, 48 है, दैट ऑल्सो लीड्स टू यू कैन से डिजीज कंडीशन. सो क्रोमोसोमल म्यूटेशन मे बी यू कैन से ड्यू टू स्ट्रक्चरल चेंजेस और म्यूटेशन, एंड दैट मे बी चेंज इन नंबर ऑफ क्रोमोसोम. ठीक है, चेंज इन स्ट्रक्चरल चेंजेस भी हो सकता है. और स्टूडेंट्स, हम ये स्ट्रक्चरल चेंजेस को या क्रोमोसोम की स्टडी जब हम करते हैं स्ट्रक्चरली, तो दैट इज डन बाय कैरियोटाइपिंग. ठीक है, कैरियोटाइपिंग से पॉसिबल है, वी कैन स्टडी द स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम की उसमें कोई चेंज तो नहीं है, कोई एबनॉर्मेलिटी तो पॉसिबल नहीं है. ठीक है, तो स्ट्रक्चरल चेंजेस की बात करेंगे. जैसे क्रोमोसोम में स्टूडेंट्स एक सिंड्रोम है, क्राइडू-चैट सिंड्रोम. ठीक है, क्राइडू-चैट सिंड्रोम में क्या होता है, क्रोमोसोम नंबर 5 में शॉर्ट आर्म मिसिंग. ठीक है, शॉर्ट आर्म जो है नहीं होती, दैट्स व्हाई द डिजीज कंडीशन इज कॉल्ड क्राइडू-चैट, जिसको कैट क्राई सिंड्रोम भी बोलते हैं. कैट क्राई सिंड्रोम इन विच द साउंड ऑफ द क्राइंग बेबी इज लाइक अ कैट. ठीक है, कैट की तरह उसकी साउंड हो जाती है. नेक्स्ट कमिंग टू चेंज इन क्रोमोसोम नंबर. नाउ स्टूडेंट्स, अब क्रोमोसोम नंबर कम भी हो सकता है. ठीक है, द कंडीशन में भी द क्रोमोसोम नंबर में भी यू कैन से लेस दैट क्रोमोसोम नंबर में भी एक्स्ट्रा. सो इसको हम दो कैटेगरी में मेनली डिवाइड कर सकते हैं माय डियर स्टूडेंट्स, दैट इज एनीप्लॉयडी एंड दैट में भी पॉलीप्लॉयडी. ऑलराइट, दिस इज गेन इन नंबर ऑफ क्रोमोसोम. पॉली मतलब ज़्यादा ही होगा. एनीप्लॉयडी के अंदर मे बी लॉस और गेन ऑफ क्रोमोसोम. यहाँ क्रोमोसोम का गेन भी हो सकता है एनीप्लॉयडी में, एंड पॉलीप्लॉयडी में क्या होगा, इसमें गेन एंड लॉस बोथ कैन बी अकर. और इसमें क्या होगा, पॉलीप्लॉयडी के अंदर क्या होगा स्टूडेंट्स, ओनली गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन. ऑलराइट, सो उसके बाद हम बात करते हैं स्टूडेंट, तो इसके अंदर स्टूडेंट ट्राइसोमी भी हो सकता है. मैंने आपको बताया लॉस एंड गेन दोनों हो सकता है, सो दैट मे बी ट्राइसोमी एंड दैट मे बी मोनोसोमी. ठीक है, क्रोमोसोम नंबर एक्स्ट्रा भी हो सकता है और क्रोमोसोम नंबर कम भी हो सकता है. ठीक है, इस कंडीशन को हम कह सकते हैं 2n+1 एंड द कंडीशन कॉल्ड 2n-1. ऑलराइट, सो दिस पॉलीप्लॉयडी दिस इज यू कैन से बेनिफिशियल इन प्लांट्स.
प्लांट्स के अंदर बेनिफिशियल है. क्यों बेनिफिशियल है स्टूडेंट्स? हाइब्रिड प्लांट बनाने के लिए, फॉर मेकिंग या डेवलपिंग ज़्यादा सही रहेगा, फॉर डेवलपिंग हाइब्रिड प्लांट्स. जैसे अभी रिसेंटली एक हाइब्रिड प्लांट बना है, दैट इज़ वीट एंड राई से. वीट का साइंटिफिक नेम क्या होता है स्टूडेंट? ट्रिटिकम एस्टिवम. राई का साइंटिफिक नेम क्या है? सिक्किल सीरेल. सो इन दोनों के कम्बिनेशन से एक न्यू क्रॉप बने, दैट इज ट्रिटिकेल. ठीक है, एंड ट्रिटिकेल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है नीट में, दैट ट्रिटिकेल किन दो वराइटी से बने, दैट इज वीट एंड राइस. एंड दिस हाइब्रिड वराइटी इज पॉसिबल ओनली ड्यू टू, क्यों पॉसिबल हो पाए स्टूडेंट्स? ओनली ड्यू टू दिस पॉलीप्लॉयडी. और कई बार प्लांट्स में एक केमिकल भी यूज़ किया जाता है पॉलीप्लॉयडी इंड्यूस कराने के लिए, कोल्चिसिन उसको कहा जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दैट इज कॉल्ड माइटोटिक पॉइजन, जिसमें क्रोमोजोम नंबर मतलब माइटोसिस ना हो. ठीक है, क्रोमोजोम जो है सेपरेट ना हो पाए, क्योंकि स्टूडेंट्स ये क्रोमोजोम में जो भी चेंजेस जो आ रहे हैं दैट मे बी ड्यू टू द प्रॉब्लम इन सेग्रीगेशन और सेपरेशन ऑफ क्रोमोजोम एट द टाइम ऑफ मियोसिस. और ठीक है, सो नाउ कमिंग टू पॉलीप्लॉयडी, अगर एनिमल्स के केस में है या ह्यूमंस के केस में है, सो इट लीड्स टू डिजीज कंडीशन. ठीक है, क्रोमोजोमल म्यूटेशन में अगर हम बात करें पॉलीप्लॉयडी, ठीक है, अगर हमें पता है कि 44 ऑटोसोम्स होते हैं स्टूडेंट्स, एंड टू क्या है सेक्स क्रोमोजोम है. सो अगर देखिए 44 ऑटोसोम एंड टू आर सेक्स क्रोमोजोम, तो टोटल क्रोमोजोम दैट मे बी XX इन केस ऑफ फीमेल एंड दैट मे बी XY इन केस ऑफ मेल. ठीक है, अब देखिए पॉलीप्लॉयडी के केस में आप देखिए स्टूडेंट, डाउन सिंड्रोम वी हैव ऑलरेडी डन इन डिटेल इन अवर वीडियो लेक्चर. डाउन सिंड्रोम में क्या होता है स्टूडेंट? 47 टोटल नंबर क्रोमोजोम होता है ड्यू टू एक्स्ट्रा कॉपी ऑफ 21st क्रोमोजोम. 21st क्रोमोजोम एक्स्ट्रा हो जाता है, दैट इज ट्राइसोमी. ठीक है, एक्स्ट्रा हो जाता है, दैट इज कॉल्ड ट्राइसोमी, एंड ड्यू टू दैट डाउन सिंड्रोम अकर्स. ठीक है, डाउन साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में बताया था, दैट्स वाई इट इज कॉल्ड डाउन सिंड्रोम. लेकिन अगर हम एनिप्लॉयडी की बात करें स्टूडेंट, इसके अलावा हम इसमें सेक्स क्रोमोजोम में भी अगर देखें स्टूडेंट, सुपर मेल या सुपर मेल का अगर एक क्रोमोजोम एक एक्स्ट्रा है 44, और नॉर्मली 2X होने चाहिए फीमेल के अंदर, अगर 1X ज़्यादा है या उससे भी ज़्यादा है, ठीक है 47 है क्रोमोजोम, तो उसको हम सुपर फीमेल कहेंगे, सुपर फीमेल. और अगर मेल के केस में XY के साथ एक एक्स एक्स्ट्रा आ गया, तो उसमें मेल और फीमेल दोनों के करैक्टर होंगे, एंड द कंडीशन इज कॉल्ड गायनेकोमेस्ट्रिया इन विच द मेल हैव सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर लाइक फीमेल. एनिप्लॉयडी के केस में अगर हम बात करें स्टूडेंट टर्नर्स सिंड्रोम जहाँ 45 टोटल क्रोमोजोम है, टोटल क्रोमोजोम कितने हैं 45, एंड द कंडीशन इज 44 प्लस X0, यानी कि 1X इज मिसिंग. सो दिस फीमेल मे हैव अंडर डेवलप्ड सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर, ऑलराइट, हैविंग शॉर्ट स्ट्रेचर एंड ऑल. सो एंड दिस डाउन सिंड्रोम एंड इन अदर सिंड्रोम्स द ऑर्गेनिज्म मे बी मेंटली रिटार्डेड, दे मे हैव सम डिफरेंट दैट मे बी इनफर्टाइल इन केस ऑफ टर्नर सिंड्रोम. सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स वी कैन सी ड्यू टू दिस म्यूटेशन. ठीक है, तो म्यूटेशंस स्टूडेंट्स अगर हम बात करें अभी अगर इंड्यूस्ड स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन भी हमारे नेचर में पॉसिबल है. स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन जो खुद से हो रही है, दैट इज़ कॉल्ड स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन, एंड सम म्यूटेशंस आर इंड्यूस्ड म्यूटेशन दैट आर इंड्यूस्ड पर्पजली. ठीक है, जो हमने इंड्यूस करवाई है, जैसे अगर हम प्लांट्स के केस में देखें, या इफ़ वी आर टॉकिंग अबाउट कि अगर हम कोई स्पेसिफिक स्टडी करें एंड वी इंड्यूस द म्यूटेशन, फॉर एग्जांपल वी आर स्टडिंग ट्यूमर इन अ सेल. ठीक है, तो हम पहले ट्यूमर इंड्यूस करवा रहे हैं विद द हेल्प ऑफ यूवी और एक्सरेज,
in a cell, and then we are doing so that type of mutation that is induced purposely with the help of chemical mutagen, that type of mutation is called induced mutation. And the mutation that occurs simultaneously with the time on natural basis, that may cause spontaneous mutations. All right, so it's not like that mutations are all always harmful. In plants it may be useful, it may be leads to different combination of crops, but in case of animals or humans, you can say they have you can say harmful effects, more harmful effects, and that may be fatal in some cases. All right, student, so today we have discussed what is mutation, what are mutagens, the agent that causes mutation, and what is muton, what is mutagen that undergoes changes, what type of mutation that may occur in case of genes, in case of chromosomes, and what is the reason of mutation. So we have covered all these topics today. I hope you have cleared the concepts. In our next upcoming lecture, we will discuss pedigree analysis, that is again important for NEET. Alright, in CBSE, the questions are rarely asked in 2-3 marks, but in NEET, 4 marks question, 1 or 2 question may be asked from that pedigree chart. So we will do pedigree analysis that is used to study this inheritable changes, inheritable, you can say, that causes disease in generations, in upcoming descendants. So we will do all that things in pedigree analysis. Alright. So after that, I will take one more lecture for NEET specific, that topics that are not given in our NCERT. So we will discuss that in detail. All right. Thank you.